तो आज हम बात कर रहे हैं कि दयालु होना चाहिए हमें. Kindness, being kindness. कि दयालु होना चाहिए. Any of you do have you showed kindness to someone in your life? क्या आप में से किसी ने भी अपने जीवन में किसी और को दया दिखाई है? Have you showed kindness in your life? क्या अपने जीवन में दया दिखाई है अपने दूसरों को? Before I ask the question, wait first. Before people start to answer, some people don't even know what is kindness. Yes. So, इसका जवाब देने से पहले हमारे भाई बताना चाहते हैं कि दया का मतलब क्या. कई लोगों को इसका मतलब भी नहीं पता होगा. If you don't understand, how you answer? और अगर आपको यही नहीं पता कि दया क्या है, तो जवाब कैसे देंगे? So what is kindness? तो दया क्या है? Kind, being kind. दयालु होने का अर्थ क्या है? We have some intelligent students here. बहुत समझदार पढ़े बच्चे हैं तो जवाब दें. You are intelligent. It's not about language. You can tell it up in Hindi language and explain. आप किसी भाषा में बोल सकते हैं, लेकिन बताएं इसका अर्थ. We have intelligent business owners. Being kind. Even the word is being used every day in our life. Oh, he's so kind. He's so kind. हम दिन में इतनी बार बोलते कि अरे बहुत इंसान दयालु है. But when we ask what is the meaning of kindness, everyone keeps quiet. लेकिन जब प्रश्न पूछे तो सब चुप हो गए. क्या आप ठंड लग रही है इसलिए आप हिल नहीं रहे हैं, बोल नहीं रहे हैं? What is kindness? Kind. दया का मतलब क्या है? In Hindi is what? दया. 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 Yes, we can speak in Hindi language. Yes, we can understand. What is that in Hindi language? Kindness. She's saying helping someone who is in need. Helping someone who is in need. Yes, but still something is missing. Aspects. You know, having care of people, even when it doesn't concern you, showing concern, you know, to humanity, even when it's not necessary. वो कह रहे कि मानवता की और जरूरी नहीं है, तब भी किसी और को मदद करना, किसी का ख्याल रखना, मतलब दयालु होना. Yes, you guys are there. Yes, he is raising his hands. Come on, come on, let's see you. Come, let's see you. Come on, let's see you. Let's see you speak. What is kindness? दया का मतलब है प्यार, प्यार हो, सब कुछ हो. Love. Love. Friend, love. Dear friend. Something is missing. I want someone to hit that thing at the nail. Kind का मतलब होता है परिस्थिति में, किसी परिस्थिति के अंदर जिसमें आप गुस्सा आ रहा है और व्यक्ति ने आपको कुछ बुरा भी करा है, तो उसके बाद थोड़ा दयालु बना अपने आप दिखाई, थोड़ा नरम हो जाए उसके प्रति. If someone is not doing good to you and still you are helping that person, so that the other person will also feel that yes, this person is good, and then you are being kind. Yes, it's still good. But I went jackpot. You know, when somebody, you know, when you sound so well in any competition, they're giving you jackpot. Flower everywhere. You mean jackpot? I want some answer that has jackpot. Someone who doesn't deserve and then still be helping. All is correct. Loving towards people, favor. I give all of you 95%. Just kindness is showing the life of Christ in you. Life of Christ, something. Oh. Kindness is something you do, something good for people, but you don't expect anything from. Correct. I can show you love, but I'm expecting something from you. मतलब मैं आपको प्रेम तो दिखा रही हूँ, लेकिन मैं आपसे उम्मीद भी तो रख रही हूँ. I can give you something, but I want people to praise me. और मैं आपकी मदद तो कर रही हूँ, लेकिन मैं चाहती हूँ कि लोग मेरी तारीफ भी करें. I can do all
those things with interior motives in me. I can do all those things with something in my heart. I can love you with something in my heart. I can love you first expecting something. But when you do without any expectation, that is called amen. Kindness. Yeah. When you do, don't expect. When you give, you don't expect anything. Some people, when you give something, you don't tell them thank you, they'll never give you again. When you give something, if they don't show appreciation, you don't want to give again. So kindness is when you give, you don't want to say thank you. You keep giving. लेकिन मिल कुछ नहीं रहा तब भी आप खुश हैं. It's called kindness. इसी को दया कहा जाता है. How many of us have done that in our life? That's the consequence of us. अब प्रश्न याद है कि हम में से कितने लोग ये वाली दया दिखा. We have understood what is kindness. अब मुझे समझ आ गई कि दया क्या है. Sincerity of heart that you have done something to someone or to anyone without any expectation. तो हम सब ने अच्छा तो किया है लेकिन क्या जो दया की परिभाषा बताई गई है अभी कि अच्छा करो लेकिन उम्मीद ना करो ऐसी दया कितने लोगों ने दिखाई है. Can you see my hands? Brother David. Yeah. Please lay your hands and pray for me. See, may God bless you in the name of Jesus. Out of kindness is difficult, you know. मतलब दया दिखाना बहुत मुश्किल है. Yes. Out of kindness is difficult. करना किसी के लिए दया दिखाना बहुत मुश्किल है. When we go to bank and you see the way they are getting to us, the smile. When we go to the airplane, they welcome us with smile, with water. जब हम किसी बैंक में जाते हैं वहाँ हमसे एक मुस्कुरा के सब लोग हमसे मिलते हैं वहाँ के जो लोग काम कर रहे हैं या आप एयरपोर्ट पे जाते हैं तो बड़े स्माइल करके आपसे मिलते हैं थैंक यू आपका आने के लिए आपकी फ्लाइट अच्छी रहे बड़े अच्छे से मिलते हैं. It's business. लेकिन वो तो व्यापार है आपने पैसे खर्चे हैं इसलिए. Because you paid money. आपने पैसा दिया इसलिए वो आपको इतना प्रसन्न होकर बात कर रहे हैं. So those smiles is included in your payment. तो वो पैसा आपको आपको खुशी से मिली क्योंकि पैसा दिया उस खुशी को पाने का. They will calculate the smile they will give you. They will calculate the water. They will calculate every help they give you when you are traveling. All is you have paid for it. तो जो भी सफर करते हैं आपको लोग मिलते हैं मुस्कुराते हैं आपकी मदद करते हैं पानी देते हैं उसके लिए आपने पैसा दिया है इसलिए वो सब आपको मिल रहा है फ्री में नहीं मिल रहा है. So when you tell me, oh, those guys, hostess ladies, or those who fly that, they are so good. जब आप लोगों से कहते हैं अरे मैं ट्रेन में जा रहा था ट्रेन में जा रहा था एयर हॉस्टेस बहुत अच्छी थी और अच्छे से हमें संभाला अच्छे सामान दिया तो क्यों दिया. But by mistake, let your payment fail. अब ये सोचो कि आपने कहीं पे पेमेंट करी और पेमेंट फेल हो गई उसमें पैसा नहीं पहुंचा. Some people are corruption. वही लोग आपको धक्के खा के पकड़ा देंगे. Amen. Some people will drive you out of the flight. और वो ये तुम्हारी फ्लाइट से बाहर निकल जाए तुम्हारी टिकट नहीं कंफर्म हुई. Because you did not pay money. क्या आपने पैसा नहीं दिया? So most of the things we receive in this life is very hard for you see the people that do those things with kindness. तो अपने जीवन में आप जो भी अच्छाई को पाते हैं दूसरों से लेकिन वो दया से नहीं मिलती है वो सिर्फ अच्छाई के लिए मिलती है. But that was what Jesus Christ has been doing for years. लेकिन हम देखते हैं कि जो दया की आज हमने बात करी वो तो यीशु मसीह कई सालों से हमारे जीवन में कर रहे हैं. Out of kindness. सिर्फ दया से. Jesus was. और यीशु वही थे और आज वही हैं. And who Jesus is. आज भी हैं. And he will always be. और हमेशा वो दया दिखाते ही रहेंगे. That is the gospel of today. और वही सुसमाचार है आज का. But everything I'm going to say again is extra. कि जो भी हम बात करने वाले हैं आगे. But if you are here, if you understand this simple one that I say, it is okay. अगर आपको आगे कुछ नहीं भी समझ आता हमारे भाई क्या बोलते हैं लेकिन अभी आपको दया की परिभाषा भी समझ में आ गई तो बहुत है. If you go home with this, it is much. अगर आप कभी भी अपने घर इतना लेकर भी चले जाएंगे तो आज के लिए बहुत हमने पा लिया. Kind people are very rare to find. दुनिया में दयालु लोग पाना बहुत ज्यादा मुश्किल है. In this world, इस दुनिया में जिसमें हम जी रहे हैं दयालु लोग नहीं मिलते.
We are in a digital world. हम ऐसे एक संसार में हैं जो बहुत डिजिटल है, मतलब नंबर्स पे काम करता है. We are in a business world. हम व्यापार के समय में जी रहे हैं. That what we get mostly is not the original that we expect. तो हम ज़्यादा उम्मीद नहीं मतलब करते हैं लोग जब भी कुछ देते हैं. Let's go to Acts. हम बोलते हैं प्रेरितों की किताब. Let's go to Luke chapter 22. लुका का सुसमाचार 22 पद है. And see the kindness that Jesus Christ did. Luke chapter 22. Jesus said to him, Judas, are you betraying the Son of Man with a kiss? When those around him saw what was going to happen, they said to him, Lord, shall we strike with the sword? And one of them struck the servant of the high priest and cut off his right ear. But Jesus answered and said, permit even this, and he touched his ear and healed him. Then Jesus said to the chief priests, captains of the temple, and the elders who had come to him, have you come out as against the robber with the sword and gloves? When I was with you daily in the temple, you did not try to seize me, but this is your hour and the power of darkness. Amen? Amen. Amen. Act of kindness. Anyone here? कोई भी यहाँ पर? Somebody came to fight your family. कोई आता है आपके परिवार में लड़ने के लिए, जैसे they were beating your mommy, they were beating your आपको मम्मी पापा को आपकी गुस्सा मार रहे हैं, You don't want to kill them. और आपके माता पिता को मारना चाहते हैं. And instead of you to fight back, और आप उनको वापस लड़ाई करने की बजाय you will stay there and you watch them. आप सिर्फ खड़े हो उनको देख रहे हो. Is it possible? क्या ऐसा हो सकता है? It is not possible. ऐसा हो ही नहीं सकता. You will fight to defend your family. आप भी अपने परिवार को बचाने के लिए उनको मारोगे. You will fight everything to beat those people that came to fight your family. जो आपके परिवार को मारने आए हैं उनको वहां से बचाने के लिए आप उन लोगों को मारोगे आप जरूर. The biggest place to test out of your kindness is when you are angry. आपकी दया को परखने का सबसे सही समय तब है जब आपको गुस्सा आता है. Have you ever done good to somebody when you are angry? No. जब आपको गुस्सा आता है तो कभी आपने किसी के लिए अच्छा किया है? Is it possible? No. कभी भी नहीं. Can you do good to somebody? Can you be of kind to somebody when you are angry? जब आपको बहुत गुस्सा आ रहा है क्या आप किसी के लिए कुछ अच्छा कर सकते हो उस समय? नहीं. नहीं हो सकता. You can do good when you are happy. आप अच्छा तब करते हो जब बहुत खुश होते हो. Yeah. Show that kindness was this and become very good to you. जब कोई था कि बहुत अच्छा होता है तभी आप उसके लिए कुछ अच्छा करते हो. Not when you are screaming, when you are shouting. और जब गुस्सा आ रहा था तो कुछ अच्छा नहीं होता. When you are alone by yourself. तो ये हम अपने में रहते ही नहीं जब हमें गुस्सा आता है. When you want to kill somebody, right? आप कहते हैं कि एक गुस्सा मैं भी मार दूँ वापस. How can you show kindness? आप कैसे दया दिखा सकते हो?
होते हो गुस्से में. This is the difference. This is what Jesus have taught you and I today. और यही यीशु आपको और मुझे आज सिखा रहे हैं. If you can do kindness even when you are angry. अगर आप गुस्से में हैं उसके बाद भी आप किसी को दया दिखा सकते हैं. You are in the right place. सब सही जगह पर है. You are really a Christian. तो आप सच में मसीही हैं. That's what Jesus is teaching us. कि यीशु आज हमें यही सिखा रहे हैं. Judas, one of them came. कि यहूदा जो यीशु मसीह का चेहरा था वो खुद आया. He brought the Jews, the fighters. और सारे यहूदियों को लेकर आया. And they came to get Jesus. और यीशु को पकड़ने के लिए कि जब वापस आया. Now I'm fighting, I'm fighting. और वो लड़ रहे हैं, लड़ रहे हैं. The Jesus disciples. और यीशु के चेले. Yes, was there to defend Jesus. वो खड़े तो इसलिए था कि यीशु को बचा पाए. And some of them pulled, one of them pulled his sword. और एक को तो गुस्से में तलवार निकाली. And cut the ear. और सिपाही का कान काट दिया. Of those men that came to fight Jesus. जो यीशु को मारने के लिए आए थे. Instead of Jesus to rejoice. और यीशु. Yes, I have people that will defend me. और यीशु खुश नहीं हुए कि अरे वाह मेरे चेले तो मेरे लड़ रहे हैं. I did not come to fight you. You came to fight me. अरे तुम लड़ने के लिए आए थे, मेरे चेले बताएंगे अब तुम्हें. Now I have killed you back. हम भी कुछ मारेंगे तुम्हें. But the disciples were shocked. लेकिन चेले तो बहुत हैरान हो गए. Jesus said, stop. यीशु ने बोला रुक जाओ. I told you don't use the sword. तुम तलवार का इस्तेमाल नहीं करोगे. He used his sword to die by sword. कि जो तलवार से मारेंगे वो तलवार से ही मारे जाएंगे. Someone that came to kill Jesus. कोई यीशु को पकड़ने और मारने के लिए आया. And one of the ear was cut off. और उनके चेले ने एक ही सिपाही के कान काट दिया. Jesus said, let there be peace. यीशु ने कहा नहीं शांति रखो. Don't worry, don't cry. लड़ो मत, रो मत. And he bit the ear and he faced it back. और यीशु ने उसके कान कटे हुए कान को उठाया और वापस लगाया. Instead of you to fight, let me hang myself over. वो कहते नहीं तुम लड़ो मत, लेकिन मैं देखता हूँ कैसे करना है. उन्हें दया दिखाई उस परिस्थिति में भी. In anger, गुस्से में भी. That is the measurement. वह उससे ही हम नापे जाते हैं. So if you have never done any kindness when you are angry, अगर आपने गुस्से में होकर कभी दया नहीं दिखाई है, kindness is far away from you. तो मतलब दया हमसे बहुत ज्यादा दूर है. Things that we do when we are happy, जो चीज़ हम करते हैं जब हम खुश होते हैं, sometimes it does not last long. वो ज्यादा समय तक चलती नहीं. So people do act of kindness when they are drunk. कई बार लोग अच्छा काम तब करते हैं जब शराब पीते हैं. I tell you one story. एक कहानी बताएंगे भाई. One man. एक आदमी. His sister was doing marriage. उसकी बहन की शादी थी. So he was so happy that someone came to marry her sister. The man was like very rich. वो इंसान बहुत अमीर था और बहुत खुश था कि चलो मेरी बहन की आज शादी है. So before the wedding that day, शादी होने से पहले, he bought drinks everywhere and he called his friends. उसने बहुत सारी शराब खरीदी और अपने सब दोस्तों को बुलाया. So they started to drink. वो सबने साथ में शराब पीनी शुरू करी. Till also the wedding day, before the wedding day, so they were drinking also. और शादी के पहले दिन में पीए जा रहे हैं, पीए जा रहे हैं. So he was so drunk and so happy. वो बहुत खुश भी था और बहुत पिया हुआ भी था. So he dressed the wedding. तो तैयार हुआ. And when they reached the wedding, और जब शादी पे पहुंचा, so they were playing music. गाने चल रहे थे. So out of that happiness and joy, उसकी वजह से, he brought all the whole money and hard currency that he had, dollars. डॉलर्स में सारे जेब में पैसे भर के लाया. So he was spreading it at his sister. और अपनी बहन पे उड़ा रहा है. He was spreading the money, you know, out of happiness. He brought all the money and he spread to her sister. उसने सारा पैसा लिया और अपनी बहन के सिर पे उड़ाया जा रहा है. And the marriage was over. और शादी खत्म हो गई. And he went home. वो घर गया. And he slept. वो सो गया. Woke up in the morning. सुबह उठ. So he's no more drunk. अब तो शराब करने दम धर गया. He went to his cupboard for money. And there's no money in the cupboard. और वो अलमारी में गए, पैसे निकाले, पैसे खा गए. So they told him that you spread the money to your sister. और लोगों ने बोला कि रात को तो तुम अपनी बहन पे उड़ाए. He took fight to her sister place. अब अपनी बहन से लड़ने गया. And he told her to return all the money. अपना पैसा वापस. So he said, you are the one who spread. He said, it's not me. I didn't know what I said. पैसे उड़ाए थे वो मैंने ही था, मुझे नहीं पता, पैसा वापस दे दो. So it was a big fight in the family. और परिवार में बहुत अच्छी वाली लड़ाई हुई उस दिन. If they don't return the money, it's going to kill them. अगर पैसा वापस नहीं मिला तो बहन को खून कर दूंगा. So sometimes we do something, you know, out of love, out of when we are happy. कई बार कुछ चीजें अपने जीवन में तब करते हैं जब बहुत ज्यादा खुश होते हैं. When we come back to ourselves, लेकिन जब कुछ वापस आता है तो वापस चाहिए होती है. We start to regret. और हम फिर regret करते हैं. क्यों मैंने उस टाइम ऐसा करा?
So sometimes when you know that you are really doing out of kindness, is when you do it when you are uncomfortable with yourself. तो आप ये देखिए कि सच में अगर दया दिखाते हैं, जो सच की दया है वो तब दिखाई जाती है जब आपको अंदर से परेशानी होती है, खुशी में नहीं होती है. In times of uncomfortability yourself is the time that you do the real kindness. जब आपको कुछ ना कुछ दिल में परेशानी होती है, मुश्किल होता है कुछ करना, तभी आप दया दिखा सकते हैं. And if you are waiting when you are in a comfort zone, it might take you time to do any simple kindness. और अगर आप ये सोच रहे हैं कि अरे जब मेरे को सब कुछ लाइफ में अच्छा होगा, मैं बहुत खुश होगा, तब दया दिखाऊंगा, तो आप दया नहीं दिखा पाएंगे. Oh, I will do next year. या मैं अगले साल करूंगा. After I start my work. या मेरा काम शुरू हो जाएगा तब. My first salary. मेरी first salary आएगी उसके बाद. First salary, you already married with kids. Salary से पहले ही. After kids start school. बच्चे स्कूल जा रहे हैं, उनकी फीस भरनी है, पैसा ही. All your life, you keep giving excuse when and when to give. And you find yourself all of your life, you never even do any one kind of. अब पूरा जीवन आप सिर्फ बहाने बनाते जा रहे हैं, सोच रहे बाद में करेंगे, पूरा जीवन ऐसे ही खत्म हो जाएगा. Amen. Amen. Let's go to Genesis chapter 45. हम बोलते हैं उत्पत्ति का 45वां वचन, 45वां अध्याय. तब यूसुफ उन सबके सामने जो उसके आसपास खड़े थे, उनको अपने को और रोक ना सका और पुकार के कहा, मेरे आसपास के सब लोगों को बाहर कर दो. भाइयों के सामने अपने को प्रकट करने के समय यूसुफ के संग और कोई ना रहा. तब वह चिल्ला चिल्ला कर रोने लगा और मिस्रियों से सुना और फिरौन के घर के लोगों को भी इसका समाचार मिला. तब यूसुफ अपने भाइयों से कहने लगा, मैं यूसुफ हूँ, क्या मेरा पिता अब तक जीवित है? इसका उत्तर उसके भाई ना दे सके, क्योंकि वे उसके सामने घबरा गए थे. फिर यूसुफ ने अपने भाइयों से कहा, मेरे निकट आओ. यह सुनकर वे निकट गए. फिर उसने कहा, मैं तुम्हारा भाई यूसुफ हूँ, जिसको तुमने मिस्र आने वालों के हाथ बेच डाला था. अब तुम लोग मत पछताओ, और तुमने जो मुझे यहाँ बेच डाला इससे उदास मत हो, क्योंकि परमेश्वर ने तुम्हारे प्राणों को बचाने के लिए मुझे तुम्हारे आगे भेजा है. क्योंकि अब 2 वर्ष से इस देश में अकाल है, और अब 5 वर्ष और ऐसे ही होंगे, उनमें ना तो हल चलेगा और ना अन्न काटा जाएगा. इसलिए परमेश्वर ने मुझे तुम्हारे आगे इसलिए भेजा है कि तुम पृथ्वी पर जीवित रहो और तुम्हारे प्राणों को बेचने से तुम्हारे वंश बढ़े. इस रीति से अब मुझको यहाँ पर भेजने वाला है तुम नहीं, परमेश्वर ही ठहरा, और उसी ने मुझे फिरौन का पिता सा और उसके सारे घर का स्वामी और सारे मिस्र देश का प्रभु ठहरा दिया है. अतः शीघ्र मेरे पिता के पास जाकर कहो, तेरा पुत्र यूसुफ यह कहता है कि परमेश्वर ने मुझे सारे मिस्र का स्वामी ठहराया है, इसलिए तू मेरे पास बिना विलंब किए चला. आमेन. जोसेफ, हम बात करते हैं यूसुफ की. He said that Joseph could not restrain himself before all those who stood by him. And he cried out, make everyone go out from me. So no one stood with him while Joseph made himself known to his brothers. Before we know that Joseph was sold by his brothers. पहले हमें ये पता होना चाहिए कि यूसुफ को उसके भाइयों के द्वारा मिस्र में जो लोग जा रहे थे उनके द्वारा बेच दिया गया. They tried Joseph. उन्होंने यूसुफ को पकड़ा. His brothers were so cruel to him. और बांधा और बहुत ज़्यादा बहुत बुरा व्यवहार किया. What was the reason? क्यों करा ऐसा? Because he was sharing the dream. क्योंकि उन्होंने अपना सपना बताया था यूसुफ ने अपने भाई. God blessed him upon him. कि परमेश्वर की आशीष मुझ पर आने वाली है. They got jealous. और उनको जलन हो गई. Of his brother. अपने भाइयों की. That was only sin that he committed. सिर्फ यही पाप था जो यूसुफ ने किया. That his brother have to gang up against him. कि उसके भाई उसके उसको पकड़ लिया, उसको बांधा. They bought on him. उसको अच्छे से पकड़ लिया. And God threw him in the forest. और फेंक दिया गड्ढे में. How wicked of them. कितनी बुराई करी उन्होंने. Same people, same mother, same father. एक ही माता थी उनकी, एक ही पिता थे, पर फिर भी अपने भाई की तरह कितने ज्यादा जलन दिखाई. They told him to die. और कहा कि ये मर ही जाए. They told that you be eaten by python or tiger. और कहा कि तुम उसे गड्ढे में डाल दो और कोई जानवर आके इसे खा जाए. But imagine आप that सोचे. kind of cruelty that man did to man. कि एक आदमी ने दूसरे आदमी की तरफ कितना ज्यादा गलत व्यवहार किया.
लेकिन जिसको भी परमेश्वर आशीष देना चाहता है तो धरती पर कोई भी जिसको रोक नहीं सकता। किसी भी इंसान पर अगर परमेश्वर के आशीष आने वाले हैं कोई उसे रोक नहीं सकता। He don't need any connection. उसे कोई कनेक्शन की जरूरत नहीं, कोई पहुंच की जरूरत नहीं है। He don't need somebody to see him too. उसे चाहिए नहीं कि कोई मुझे आकर उठाए। God has placed the people that is going to lead him to that. परमेश्वर का रास्ता जो भी अपनाएगी परमेश्वर ने आशीष जरूर देगी। And Honda is the one that picked him up. और वहां पर किसी ने उसको यूसुफ को बचाया And untied him. और उसको छुड़ाया। Jesus provided. God provided that hunter. परमेश्वर ने वहां पर आदमी को भेजा उसको बचाने And he found his way to Egypt. और उसको रास्ता मिला मिस्र जाने का। Because of that talent, Pharaoh was looking for someone that would interpret the dream. और उसके अंदर एक खूबी थी सपनों का मतलब बताने की, तो वहां का जो राजा था उसने यूसुफ का इस्तेमाल किया। Interpreted the dream. और यूसुफ जो वहां के राजा का सपना भी यूसुफ ने बताया। और वो सपना जो उसने देखा था वो सच हुआ। He found favor in the eyes और फिर उसको राजा की नजरों में तरफदारी मिली। He took him. उसको राजा ने लिया। And he made him the governor. और उसको वहां का बहुत बड़ा गवर्नर बना दिया मिस्र का। Amen. And the time came when the famine, when the hunger came, the whole of Israel and Egypt. और उस समय एक समय ऐसा आया कि वहां पे अकाल पड़ा, वो सूखा पड़ गया इसराइल में। It was only Joseph. That's all food. और सिर्फ मिस्र के अंदर यूसुफ ही था जिसने पूरे पूरे राज्य को संभाला। Then his brothers came. और उसके भाई बहुत सालों बाद वहाँ आए। In search of food. खाना ढूंढते हुए। Without knowing. ये नहीं पता था उन्हें कि यहाँ का गवर्नर हमारा भाई है जो उसको हमने मारने के लिए छोड़ा था। He was dead. उन्हें तो लगा वो मर ही चुका होगा अब तक। He's the person in charge of the food. लेकिन उसे नहीं पता कि खाने को संभाला वही भाई रहा है। I know that when Joseph saw his brothers. हमें पता है जब यूसुफ ने अपने भाइयों को देखा होगा। Maybe the spirit of God was with him. लेकिन परमेश्वर की आत्मा उसके साथ थी। Because he had the power to kill all of them. क्योंकि यूसुफ के पास इतना सामर्थ्य था, अधिकार था कि वो अपने सारे भाइयों को मरवा सकता था। He has the power to put them in prison. उनको जेल में डालने का भी सामर्थ्य और अधिकार था उसके पास। He has the power not to keep them for food. और अधिकार था कि वो उनको खाना भी ना दे। Because it's very hard. क्योंकि माफ करना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है। And so pain somebody will cause you. It's very hard for you to forgive. इसलिए जब कोई आपके जीवन में दर्द डालता है तो उसको माफ करना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है। They did to Joseph. तो जो उसके भाइयों ने यूसुफ के लिए किया। It's not even half. Some people today that what we lost against somebody. It's not maybe somebody say bad word on you. Till today you never talk to that person. आज अगर आपको किसी ने कोई बुरा शब्द भी बोला है उसको आज भी माफ नहीं कर पा रहे, लेकिन यूसुफ के जीवन में उसके भाई ने इतना बुरा किया पर फिर भी यूसुफ ने माफ किया। Because somebody says something about your family. किसी ने आपके परिवार के लिए बुरा बोला। You never want to talk to that person. आप बोलेंगे मैं उससे जिंदगी भर बात नहीं करूंगा। But this person is that somebody they just want to kill and destroy him. लेकिन यूसुफ को तो उसके भाई को मारना चाहते थे, बिल्कुल खत्म करना चाहते थे। If somebody who by talking you can't forgive. If somebody was about to kill you and you survive, when you see the person, don't kill the person immediately. अगर कोई आपको मारना चाहता है और किसी तरह से आप बच के निकल जाए तो दोबारा उसको देखने का सोचेंगे मैं इसको मार देता हूँ। Kindness. दया। Joseph saw them. यूसुफ ने उन्हें देखा। The spirit of kindness was in him. क्योंकि जो माफ करने की आत्मा थी वो यूसुफ में थी। He want to cry. He want to weep. उसको बहुत रोना आ रहा था यूसुफ को। He sent every other people away. उसने सारे अपने जो कर्मचारी थे उन्हें बाहर निकाला। And he kept his family there. और अपने सिर्फ अपने भाइयों को वहां रखा। They didn't recognize him. उसके भाई उसको पहचान भी नहीं पाते क्योंकि बहुत साल हो चुके थे। Because they thought he was dead. क्योंकि उन्होंने सोचा ये तो मर ही गया, तो उनके दिमाग में ही नहीं था ये चीज। When God wants to bless you, जब परमेश्वर आपको आशीष देना चाहते हैं, your enemy will think that you are dying. आपका दुश्मन तो ये सोचेगा कि आप मरने वाले हो। They will think that very soon that they will hear your obituary. उसको लगेगा कि अरे ये तो खत्म हो चुका है। But when God wants to bless you, लेकिन जब परमेश्वर आपको आशीष देना चाहता है, His blessing comes like a miracle. उनका आशीष एक चमत्कार के रूप में आपके पास आता है। Amen. Was looking his brothers. यूसुफ अपने भाइयों को देख रहा था। And he started crying. उसको रोना आ रहा था। Out of kindness. दया की वजह से। No revenge.
कोई बदला लेने के लिए कोई डर नहीं था उसको. He didn't even talk about what happened for you. उसने भाई ये भी बात नहीं करी कि कितने साल पहले तुमने क्या किया. To show them kindness. लेकिन दया दिखाई. He saw his brothers and was weeping. अपने दो भाइयों को देख रहा था और रो रहा था. And he revealed, when he revealed himself to his brothers. अपने भाइयों को देखा. They were shocked. और बताया कि मैं कौन हूँ तो वो हैरान रह गए. They were looking at each other. तो क्या है हमारा भाई इसको हमने मारने के लिए छोड़ दिया था. That is some kindness that you would do to your enemy. कुछ दया ऐसी भी होती है जो अपने दुश्मनों के लिए आप करते हैं. Amen. You will be wondering. वो उसके भाई सोच रहे होंगे. What kind of spirit? अरे यूसुफ के अंदर कैसी आत्मा है? That controls this person. कैसे आत्मा इसके अंदर काम कर रही कार्य कर रही. With the power of kindness. कि दया के सामर्थ्य से उसकी आत्मा से. You can destroy the evil thought of the enemy. आप दुश्मनों के बुरे ख्यालों को भी नष्ट कर सकते हैं. You know there is somebody who hates you. कोई अगर आपसे नफरत करता है. When the person is a problem. कोई इंसान परेशानी में है. And don't want to help the person. आपको उसकी मदद नहीं कर रहा है. And he know that you are the only one that will help. और उसको पता है कि सिर्फ आप ही उसकी मदद कर सकते हैं. But both of you are not talking to each other. लेकिन आप दोनों एक दूसरे से बात नहीं कर रहे हो. One of you are enemies. दोनों दुश्मन हो. And he think that when he's a problem, you are going to laugh. और उसको लग रहा होगा कि अरे मेरी परेशानी में सामने वाला तो हंसेगा. So you know why to tell you. और लेकिन आपको कुछ नहीं बताएगा परेशानी नहीं बताएगा अपनी. But kindness is something that you have that he or she is a problem. लेकिन दया वही है कि जब वो दुश्मन परेशानी में उसकी मदद करता है. Without letting anybody to tell you. और उसको बताने की जरूरत ना पड़े उसकी मदद करते. You move to help him. आप आगे बढ़े उसकी मदद करने के लिए. Without any expectation. और कुछ उम्मीद भी ना करें. When he comes out and find out. जब उसको पता चलेगा कि आपने उसकी मदद करी. That you are the one who helped. कि आपने उसकी मदद करी है. You already you shatter him that he will start to say like what kind of life is this. और वो इंसान ये सोचेगा कि कैसा इंसान है कि मेरी दया अपनी दया दिखा रहा है. He will start to ask himself what about those that love me. वो सोचेगा कि अरे मेरे जो मुझसे प्रेम करते हैं वो मेरी मदद नहीं कर रहे मेरे दुश्मन आके मेरी मदद. What about those that I call my friends. जिनको मैं अपने दोस्त कहता था सालों से वो तो मेरे खड़े नहीं हुए. Where are they. कहाँ है वो आज. To those that I call my enemy. लेकिन जिनको मैंने अपना दुश्मन कहा. That one that came to help. वो ही आके मेरी मदद कर रहे हैं. You have preached Christ to him. मतलब आपने मसीहत दिखाई. You have preached Jesus to him. आपने यीशु को बताया है. It's more powerful than the Bible that you carry by hand. कोई फायदा नहीं इस बाइबल को हाथ में उठाने का लेकिन अपने जीवन में. The actions that you do. जो काम आप दिखाते हैं दूसरों को. Can convince somebody so easily that you, when you preach, you take the Bible and start to talk. अगर आप इसे बाइबल लेके प्रचार करते हैं उससे कहीं ज्यादा जरूरी ये है कि अपने कार्यों से आप उसको बाइबल के बारे में. This is sometimes as religion. तो कई बार लोग मसीहत को धर्म समझ लेते हैं. But your actions preach Jesus faster. लेकिन आपके कार्य और आपकी सोच ये दिखाती है कि यीशु क्या है और जल्दी दिखाती है. Now Joseph said to his brothers, I am Joseph. यूसुफ ने भाइयों से कहा कि मैं यूसुफ हूँ. Does my father still alive? क्या मेरे भाई हैं क्या मेरे पिता आज भी जिंदा हैं? But his brothers could not answer him. उसके भाई को जवाब ही नहीं दे पा रहे वो हैरान है कि अरे ये हमारा भाई है. We are dismayed in his presence. क्योंकि वो कह रहे हैं कि अरे हम एक राजा के सामने खड़े हैं वो हमारा भाई है. Your action of kindness will dismay your enemies. आपका दया जिस तरह से आप दिखाते हैं आपके दुश्मनों को परेशान कर देगा. When the world dismay. जब दुनिया कुछ करती है. Shock. तो हैरान रह जाते हैं. You know there is something that comes by shock. कुछ चीजें हमारे जीवन में अचंभे से आती हैं. What you never expect. कुछ चीजें ऐसे आती हैं जिसकी हमने कभी उम्मीद नहीं करी होती. Like you walk in, suddenly lion appears. जैसे you drop back because you never expect something like that to come. जैसे आप चल रहे हैं चांस से सामने शेर आ जाए तो आप सोचोगे अरे ये चीज तो मैंने सोची ही नहीं. Shock. सबसे पहले तो प्रश्न उनको था अरे मेरा भाई जिंदा भी है. This is impossible. हो ही नहीं सकता. No, because they start to remind their own sins by themselves. उन्होंने खुद सोचना शुरू किया कि हमने तो उसको गड्ढे में छोड़ा था. Joseph probably to ask them, what did you do to me? यूसुफ ने ये भी नहीं पूछा कि तुमने क्या किया था मेरे साथ इतने सालों पहले. Introduction of himself. उसने अपने बारे में परिचय भी नहीं दिया. They began to remind.
लेकिन उसके भाइयों को खुद एहसास हुआ कि हमने इतने साल पहले क्या किया। यूसुफ ने नहीं पूछा अपने भाई से, तुम्हें याद है तुमने मेरे साथ क्या किया था? यूसुफ ने नहीं पूछा अपने भाई से, तुम्हें याद है तुमने मेरे साथ क्या किया था? लेकिन आपकी दया आपको आपके दुश्मन को याद दिलाएगी कि उसने आपके खिलाफ क्या किया। And the kindness judges their hearts. और वो दया ही आपके हृदय के बारे में बताती है। And they will be the ones to condemn themselves by themselves. और आपकी जिस तरह से आप दया दिखाएंगे वो अपने आप ही नकारने लग जाएगी कि मैंने कितना बुरा किया था इसके खिलाफ। The act of kindness. Joseph said to them in verse 4, he said, and Joseph said to his brothers, please come near to me. So they came near. Then he said, I am Joseph, your brothers, whom you sold into Egypt. So Yusuf ne bhaiyon se kaha ki mere nikal aao, main hi Yusuf hu tumhara bhai jisko tumne Misr mein bech diya tha. But he said to them in verse 5, he said, but now do not therefore be grieved or angry with yourself because you sold me here. For God sent me before you to preserve life. Aur panchve vachan mein likha hai, ab tum log mat pachtao. Aur tumne jo mujhe yahan bech dala, isse udaas mat ho. Kyunki Parmeshwar ne tumhare pranon ko bachane ke liye mujhe tumhare aage bhej diya. Amen. Somebody that did that kind of action to you. Kisi ne aapke liye aisa kiya? You know, when Joseph will tell them, follow me. Jab Yusuf ne bolo apne bhaiyon ko ki mere piche aa jao. Don't be afraid. Kya acha nahi to maar dega aage jaake. He's going to take revenge. पक्का बदला लेगा हमसे। We are dead. हम तो खत्म होने वाले हैं। He's taking us somewhere to kill us. कहीं तो लेकर जा रहे हैं हमें मारने के लिए। They'll be talking to themselves. वो अपने आप से बात कर रहे होंगे। This one is even the one who taught me to. You know, they'll start to blame themselves. तो वो लोग अपने आप को ही बहुत शिकायत कर रहे हैं कि हमने कितना गलत किया इसके खिलाफ। I never wanted to do this, but you are the one who encouraged me. Let us sell him. और शायद भाई आपस में बात कर रहे हैं। अरे मैंने थोड़ी मारने के लिए कहा था, तुमने कहा था तो आपस में बोल रहे होंगे। He said, "Do not be grieved." तो लेकिन उसके यूसुफ ने क्या बोला कि तुम पछताओ? Because when he said, "Do not be angry." मतलब उदास मत हो, ना ही गुस्सा हो। Because I know they will start to argue. क्योंकि यूसुफ को पता था कि सारे भाई आपस में लड़ रहे होंगे। And blame each other. और एक दूसरे के पर ब्लेम लगा रहे हैं। Because of you, that is why we did this. कि तुम्हारी वजह से देखो हमने यूसुफ को गड्ढे में डाले, दूसरे को सब बोल रहे हो। God has sent me to preserve you. लेकिन यूसुफ ने बोला कि नहीं, तुमने ऐसा कुछ गलत नहीं करा, लेकिन तुम माफ God is have sent you to preserve people. परमेश्वर ने आपको भी दया दिखाने के लिए through act of kindness God has sent you to preserve even your enemies. परमेश्वर ने आपको चुना है ताकि दुश्मनों के खिलाफ भी दया दिखाएं। You know, one act of kindness in Christianity that we believe can send you to heaven, can make God not be angry with you. One act of kindness can make God to forgive your sin. आप अगर किसी खिलाफ किसी को दया दिखाते हैं तो शायद परमेश्वर उसकी वजह से आपके पापों को माफ करते हैं। Kindness is a weapon that we have to use. दया एक ऐसा हथियार है जिसका इस्तेमाल हमें करना चाहिए। I want one day they say, oh, maybe they say, oh, somebody was making a joke how God judges people when he is in the throne. तो एक दिन हमारे भाई कह रहे थे, एक इंसान मजाक बना रहा था कि देखो परमेश्वर न्याय के दिन कैसे लोगों को स्वर्ग और नरक में भेजेंगे। Oh, they will say, oh, John. Your life on the earth, it was full of sin. वो परमेश्वर कहता, अरे तुम आदमी सुनो, तुम्हारी जो जिंदगी थी ना धरती पे बहुत बुरी थी। Okay, but well, let me think. चलो मैं सोच लूँ। Anyone kindness you did in the world? चलो सोचता हूँ कुछ तुमने अपने जीवन में अच्छा किया। And they said, the change. और परमेश्वर पढ़ने पलट रहा है कुछ मिले नहीं। I did not see anyone kindness. अरे तुमने एक भी अच्छा काम नहीं करा धरती के ऊपर। So I have nothing to save you. तो मैं तुम्हें क्यों बचाऊँ? कैसे बचाऊँ? Go to hell. चलो जाओ नरक में चले जाओ। But they say, oh, Peter, you live a sinful life in the world. और वो बोलेंगे ऐसे ही कोई आदमी खड़ा होगा जैसे पतरस नाम का, बोलेंगे अरे तुमने तो बहुत ही गंदा जीवन जिया धरती के ऊपर। But in our book, there is one kindness that. और तुम्हारी किताब जब मैं देखता हूँ परमेश्वर बोलेगा कि अरे एक तो तुमने अच्छा काम किया। God said, because of this, your sin shall be forgiven. चलो इसकी वजह तुमने अच्छा काम किया, तुम्हारे पापों को मैं माफ कर दूँगा। चलो उस पर। So it was a joke, but sometimes it's real. कभी-कभी यही होता है। Out of kindness saves souls. कि दया दिखाने से ही आपकी आत्मा बच जाती है। Out of kindness brings God's love on us. परमेश्वर का प्रेम हमारे अंदर दिखता है जब दया दिखाते हैं। Amen. Amen. I will follow you what is happening. क्या समझ रहे हैं हमारे भाई क्या बता रहे हैं आज? Okay, let's go to Matthew. Matthew chapter 7 verse 12. हम खोलते हैं मत्ती का सुसमाचार सातवें अध्याय का 12 वचन। 10 minutes I will be over. Matthew chapter 7 verse 12. मत्ती 7:12. Gospel of Matthew.
समाचार सातवां अध्याय 12 वचन नया नियम पेज नंबर 11 सात का 12 इस कारण जो कुछ तुम चाहते हो कि मनुष्य तुम्हारे साथ करे तुम भी उनके साथ वैसा ही करो क्योंकि व्यवस्था और भविष्यवक्ताओं की शिक्षा यही है Amen. This is the law. ये व्यवस्था है. The law of God. व्यवस्था परमेश्वर की. Whatever you don't want people to do to you. जो भी आप चाहते हैं कि लोग आपके जीवन में ना करें. Don't do to others. आप भी लोगों के जीवन में ना करें. That is the law. ये व्यवस्था है. If you show people kindness. अगर आप दूसरों को दया दिखाते हैं. Even when you don't expect kindness. और आप दया की उम्मीद उनसे नहीं करते. Kindness will always follow you. तो दया आपके पीछे हमेशा चलेगी. When you give help to people. जब आप दूसरों की मदद करते हैं. Even when you don't expect help in return. और आप ये उम्मीद नहीं करते कि आपको भी वापसी में दया मिलेगी. That help us to help you in life. तो यही चीज आपको जीवन में आगे बढ़ाएगी. There are people who don't face who every situation in their life never lasts for a long time. कई लोग ऐसे हैं जिनके जीवनों में कभी बुरी परिस्थिति ज्यादा समय तक टिकी नहीं रहती. Some people when they have problem, the problem are just a short time. कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जीवन में परेशानी आती तो है लेकिन थोड़ी देर के लिए आती है और चली जाती है. Help us will be there to help them. कुछ तो कुछ उनके पास मदद पहुंच ही जाती है. There are some people when they resign from their job. कुछ लोग ऐसे जो अपने जॉब से छोड़ देते हैं. They don't take time to get another job. और अगली नौकरी मिलने में टाइम नहीं लगता फटाफट मिल जाती है. But there are some people when they resign, it takes time for them to get. कई लोग ऐसे देखो जब नौकरी छोड़ते हैं तो महीने लग जाते हैं दूसरी नौकरी ढूंढने में. Help us. God will provide help us. To those that show kindness, help us are everywhere waiting for them. जो लोग दूसरों के जीवन में दया दिखाते हैं परमेश्वर उनके जीवन में कहीं ना कहीं से मदद भेज ही देता है. Because those people that will help you, it is not because of your qualification of what you do. Just when the Spirit of God sees you, they say, help, help. And they will just sign everything for you. और कुछ लोग आपके जीवन में मदद जब करते हैं तो इसलिए नहीं करते कि आप बहुत अच्छे हैं, आपने क्या अच्छा किया. लेकिन जब परमेश्वर की आत्मा आपके जीवन में देखते हैं तो अपने आप ही होता है कि नहीं इसकी मुझे मदद करनी है. Amen. Amen. Let's go to Ephesians chapter 4. इसकी किताब पांचवा अध्याय, चौथा अध्याय. Ephesians chapter 4. Verse 31 to 32. इसकी किताब चौथा अध्याय 31 और 32. 4 from 31 to 32. 268 पेज नंबर. From 31 to 32, Ephesians chapter 4. नया नियम इफिसियों की किताब चौथा अध्याय 31 और 32. सब प्रकार की कड़वाहट और प्रकोप और क्रोध और कलह और निंदा सब बैर भाव समेत तुम से दूर की जाए. एक दूसरे पर कृपालु और करुणामय हो और जिसे जैसे परमेश्वर ने मसीह में तुम्हारे अपराध क्षमा किए वैसे ही तुम भी एक दूसरे के अपराध क्षमा करो. आमीन. It says, let all bitterness, wrath, anger, clamor, evil speaking be put away from you with all malice. And be kind to one another, tender hearted, forgiving one another, even as God in Christ forgave you. Being kindness is when you, that is why I say, the measurement of kindness is, if you can do kindness when you are angry, that means, you are the number one in the presence. So आपकी दया कैसे नापी जाती है जब आपको बहुत गुस्सा आ रहा है किसी के लिए कड़वाहट और फिर भी हम उसकी मदद करते हैं वो दया परमेश्वर नापता है. When you are angry, if you can still recall back that spirit of kindness in you. अगर आपको बहुत गुस्सा आ रहा है उसके बाद भी आप दया दिखा पा रहे हैं. That means you are really a child of God. तो इसको सच में परमेश्वर की संतान है. That is why God has told us to be a Christian. और इसलिए परमेश्वर इस किताब में क्या बता रहा है? Let all bitterness, wrath, anger, clamor, इस सारी कड़वाहट जल्दी चीजें away from you. हर चीज बुरी आपके अंदर से निकल जाए. Amen. Be kind to one another. एक दूसरे के लिए की तरफ दया दिखाएं. Kindness is the key to live. दया से ही आप जीवन में आगे बढ़ सकते हैं. When you do something, that is why sometimes when you do something like जीवन में आप कुछ करते हैं. Sometimes when somebody comes to borrow money. कोई आया आपसे पैसे उधार लेने के. Somebody comes because sometimes 70 or 80% of the problem in this world is finance problem. इस दुनिया में 70-80% जो परेशानी है सब पैसे की परेशानी. People fight. लोग क्यों लड़ रहे हैं पैसे के लिए? Go to court. Court में जा रहे हैं पैसे के लिए. Every fight in the court, in police, everywhere.
I say 85 of them lies because of it. के अंदर इस समय जितने केसेस चल रहे हैं उसमें से 85% सिर्फ पैसे के हैं. Finance comes in terms of property. या property है कि का इशू है मतलब कहीं ना कहीं पैसा जुड़ा हुआ है. It comes in terms of business transactions. या व्यापार में आपने पैसा खो दिया लगा दिया नहीं वापस मिला. Almost involved. मतलब परेशानियों की जड़ या कहीं ना कहीं पैसा ही. Finance. पैसा. Marriages they are struggling. शादी में परेशानियां हैं पैसों की वजह से. So if we can be able to control the kindness even in our problem, we are really the child of God. अगर हम परेशानियों में भी दया दिखा पा रहे हैं तो भी हम परमेश्वर की संतान हैं. Sometimes for us to avoid problem in finance, when somebody comes to ask you, please borrow me some money or please lend me some money. अगर कोई आपके जीवन में आता है कि मुझे थोड़ा सा पैसा उधार दे दो. And the person is really in need of the money. और दूसरे घर को सच में पैसे की बहुत जरूरत है. But maybe you can't afford what he or she is asking. लेकिन शायद आप उतना पैसा ना दे पाएं जितना वो मांग रहा है. So out of kindness and to avoid some problems. तो परेशानियों को बचने के लिए आप क्या करेंगे? I always suggest everyone. हमारे भाई हमेशा दूसरों को सुझाव देते हैं. To give the one you can forget. तो आप इतना उसको दे जितना मतलब कि अगर आप सपोज पैसा बहुत सारा मांग रहे हैं आपके पास नहीं है तो आप इतना पैसा उनको दे दें जो आप वापस देने की उम्मीद ना करें. Because sometimes to borrow money is very very easy. क्योंकि कई बार पैसा उधार लेना बहुत आसान होता है. The amount, the kindness, the humility, the humbleness that when somebody comes to borrow money is so enticing that it lures you to you want to help. क्योंकि जब भी कोई पैसा मांगने आता है तो बहुत अच्छे से प्यार से आता है मांगने के लिए और जिस तरह से बात करना आपको भी लगता है दे देना चाहिए. But when the money enters in his or her hand, और जब वो पैसा उसके हाथ में पहुंच गया, you start to fight. आपको गुस्सा आता है लड़ाई करने का. He will see you coming from here. For the यहाँ से आ रहा सोच के नहीं निकल रहा यहाँ से. When you come and you ring the bell. अरे वो आया और उसने बैल बजाई कि नहीं बजाई. And you tell the bacha, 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 क्या बोलता है? और मैं कहा कि घर में बैल बजाएगा तो मैं कहा नहीं नहीं पापा को बोल पापा घर नहीं है. You said that the bacha was there. I traveled. अब तो बोल तो कि बाहर गए हैं घर में हैं. I went for meeting. I went to village. अरे मीटिंग गए हुए गांव में गए हुए घर में नहीं. When they call your phone and you pick. और उन्होंने फोन किया आपने उठा लिया. And the person voice you have. और उसकी आवाज बहुत ज्यादा कि पैसा मेरा वापस दे दो. And you think that's slow they talk. Hello, hello, hello. Aren't you have your phone? और आप फोन रख देते हैं हेलो फोन. When the person calls you again, you don't pick. और दोबारा फोन आता है तो आप उठाते नहीं. So this is always the problem that we face. तो यही परेशानी है जो हर रोज इसका हम सामना कर रहे हैं. That's why sometimes also some people also who want to do kindness also they end up at the end of the fighting. और अंत में जब भी आप दया दिखाते हो तो उसका परिणाम में लड़ाई हो जाती है. So that's why kindness involves something that you give without expecting anything. इसलिए कोशिश करें कि जब भी आप दूसरों को पैसा दें तो इतना पैसा दें कि जो वापस अगर आपको नहीं भी मिलता तो आपको परेशानी ना हो. So when somebody comes to borrow you money, तो कोई अगर आपसे पैसा उधार मांगने आए, and you know that he or she might not return because there is no collateral. क्योंकि आपको अगर आपको लग रहा है कि अगर ये पैसा मांगने आया है तो ये जितना पैसा मांग रहे हैं वापस तो नहीं पाएगा. The person is not giving you gold or house. पैसा रखवा रहा है. Something that will make you to return the money. क्योंकि ना वो कोई सोना रखवा रहा है ना प्रॉपर्टी के पेपर रखवा रहा है उसे पैसा मांग रहा है तो आपको गारंटी नहीं है कि पैसा मेरा वापस आएगा कि नहीं आएगा. I always advise. तो हमारे भाई something that you forget. तो हमारे भाई कह रहे हैं मैं मुझे सुझाव देता हूँ अगर ऐसी परिस्थिति हो कि वो कुछ पैसा कुछ सोना या प्रॉपर्टी ना रखवाए तो इतना पैसा दे जिसको देकर आप भूल सकते हो. He's asking for 10,000. अगर वो 10,000 रुपए मांग रहा है. And you tell him I don't have. I have 1,000 to support. तो आप बोल सकते हैं कि मैं 10,000 तो नहीं लेकिन 1,000 दे सकता हूँ. So you don't expect that 1,000. ताकि आपको उम्मीद ना रहे कि 1,000 वापस नहीं भी आया तो कोई बात नहीं. You know sometimes somebody who borrow you to solve his problem. तो कई बार लोग उधार तो दे देते हैं लेकिन परेशानी होती है. Sometimes it takes time for the person to come back again with money to come and give you. क्योंकि कोई इंसान उधार ले तो फटाफट ले लेता है लेकिन वापस देना हर किसी के लिए आसान नहीं रहता. So that's a problem we sometimes will face. Amen. Amen. Let's go to Luke chapter 6. I will close in 2-3 minutes. Luke chapter 6. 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 Verse 35. Luke chapter 6 verse 35. Luke
का 35वां वचन वरन अपने शत्रुओं से प्रेम रखो और भलाई करो और फिर पाने की आशा ना रखकर उधार दो और तुम्हारे लिए बड़ा फल होगा और तुम परम प्रधान की संतान ठहरोगे क्योंकि वह उन पर जो धन्यवाद नहीं करते और बुरों पर भी कृपालु हैं The Bible says, something I said that he said, but love your enemies. The Bible बताती है कि अपने दुश्मनों से प्रेम करो. Why would you keep using this word? Bible बार-बार इसको बोलती है. Because I know that God is not going to judge you what you did with your friends. क्योंकि हमारे भाई कह रहे हैं परमेश्वर आपका न्याय उन चीजों पर नहीं करेगा जो अपने दोस्तों के साथ करते I know that God blesses upon you will not come because of what you did to your families. आप परमेश्वर की आशीष आपके जीवन में इसलिए नहीं है जो आपने अपने दोस्तों और परिवारों के लिए किया. Because without even anything, they are your blood. You must give to them. क्योंकि वो तो आपका खून है, आपके परिवार का हिस्सा, तो आप उनके लिए अच्छा करेंगे ही करेंगे. So there is no reward. तो उसके लिए कोई परमेश्वर की ओर से इनाम नहीं है. When you give your family money, you think you give to somebody, you expect the reward from God. अगर आप सोच रहे हैं कि अपने परिवार या दोस्तों के लिए कुछ किया अच्छा और आपको उसके लिए इनाम मिलेगा तो ऐसा नहीं. No, that is not act of kindness. ये दया तो नहीं है. It is called responsibility. ये तो आपकी जिम्मेदारी है कि आप अपने परिवार को दे रहे हैं. It's called responsibility. इसको जिम्मेदारी कहा जाता है. It's what you are supposed to do. मतलब ये ऐसा है जो आपको करना भी चाहिए और आप करेंगे. Act of kindness is not responsibility. दया जिम्मेदारी नहीं है. That's why God uses the word enemy. Love your enemy. इसलिए परमेश्वर कह रहे हैं दुश्मनों से प्रेम करो. When you keep your enemy being your enemy, you get nothing from God. अगर अपने दुश्मन को दुश्मन ही रखते हैं और उसको कुछ नहीं देते हैं. God says, but love your enemies. परमेश्वर कह रहे हैं अपने दुश्मनों से प्रेम करो. Not only love, he said, do good. उनसे अच्छा करो. And lend, hoping nothing in return. और उधार जब दो तो कुछ वापस लेने की उम्मीद मत रखो. The kindness comes when you lend without hoping anything in return. तो दया तभी है जब आपने पैसा दिया और उधार दिया वापस लेने की उम्मीद नहीं रखी. So give something that you never expect in return. इसीलिए इतना दे ताकि आपको वापस लेने की उम्मीद रहे. And your reward will be great, and you will be sons of the Most High. और आपको इनाम मिलेगा और आप परमेश्वर के संतान कहलाएंगे. For He is kind to the unthankful and evil. क्योंकि परमेश्वर तो कृपालु और दयालु है हर बुरे इंसान पर भी. परमेश्वर तो कृपालु और दयालु है. तो जब हम परमेश्वर को धन्यवाद नहीं भी करते तब भी परमेश्वर दयालु है. वो बुरों के साथ भी अच्छा करते हैं. परमेश्वर तो दयालु है. I've never seen God, where God wants to heal. He said, I will heal only the good people. जब लोग चंगाई मांगते हैं तो परमेश्वर कभी नहीं कहते मैं तो सिर्फ अच्छे लोगों को चंगाई दूंगा. जिनको यीशु को जो मारने आए थे परमेश्वर ने उनको भी चंगाई दी. That is what God expects from us. और परमेश्वर हमसे भी वही उम्मीद करते हैं. Amen. Amen. Let's go to the last verse before I conclude. आखिरी वचन पे जाते हैं. Amen. Amen. Proverbs chapter 11. नीति वचन 11 अध्याय 24-25. The last verse that we'll conclude. Proverbs. नीति वचन 11 अध्याय. Proverbs 11 from 24-25. 24-25 वचन. 778 पेज नंबर पुराना नियम. 11. Proverbs 11 24-25. 770. चौबीस और पच्चीस वचन. ऐसे हैं जो छितरा देते हैं तो भी उनकी बढ़ती ही होती है और ऐसे भी हैं जो यथार्थ के कम से कम देते हैं और इससे उनकी घटती ही होती है. उदार प्राणी हष्ट पुष्ट हो जाता है और जो दूसरों की खेती सींचता है उसकी भी सींची जाएगी. आमेन. There is one who scatters. कोई है जो फैलाता है. Yet increases more. फिर भी बढ़ता जाता है. But और कुछ होते हैं. There is one who withholds. कुछ ऐसा है जो पकड़ के रखते हैं अपने सामान को. More than is right. जितना उसको पकड़ना चाहिए उससे ज्यादा पकड़ते हैं. But it leads to poverty. पर फिर भी गरीबी में रहते हैं पूरा जीवन. Why? क्यों? Does anybody know the reason? किसी को पता है क्यों? There are some people who spend. कुछ लोग हैं जो
खर्चा करते रहते हैं, खर्चते रहते हैं, दूसरों को देते रहते हैं, फिर भी कमी नहीं होती, और उनके पास पैसा फिर भी आता ही रहता है. और कुछ लोग होते हैं जो बहुत सारी सेविंग करते हैं, जोड़ते रहते हैं, जोड़ते रहते हैं जीवन भर. उनकी जेब से एक रुपए निकालना भी बहुत मुश्किल. पैसा नहीं है, पैसा नहीं है, पैसा खत्म हो गया. Why? Still, they are poor. Still, as good as their poor life. God says in 25. परमेश्वर ने कहा 25 वचन में. The generous soul will be made rich. कि जो इंसान उदार होता है वो हमेशा अमीर बनाया जाएगा. That is the answer. यही इसका answer. The answer of 24, where God says, there is one who scatters, yet increases more. And there is one who withholds more than is right, but leads to poverty. तो 24 वचन में परमेश्वर कह रहा है कि जो दे रहा है वो और अमीर होता जा रहा है, और जो संभाल के रख रहा है वो गरीब होता जा रहा है. और ये क्यों हो रहा है उसका जवाब परमेश्वर ने 25 वचन में कहा है, क्योंकि जो उदार होगा वो हमेशा अमीर होगा. The answer is in 25. 25 वचन में उनका जवाब परमेश्वर ने दिया. The generous soul. कि उदार इंसान हमेशा अमीर रहेगा. And he who waters will also be watered. और जो इंसान दूसरों के जीवन में पानी डालेगा उसके जीवन में परमेश्वर पानी जरूर. आपको ये नहीं पता की दया दिखाने से वो अमीर होंगे. आपको नहीं पता की शायद दया अगर आप अपने जीवन में नहीं दिखाते तो मर चुके होते. पर दया दिखाने से आपका जीवन बच सकता है. आपकी बीमारी से मरने, अगर बीमारी से मरने वाले हैं तो आपकी दया आपको बचा लेती है. There is some help that you give to somebody. कभी आप दूसरों की मदद करें. And the person will need that and touch your knee. और कोई व्यक्ति भी लोग खुशी में धन्यवाद देने के लिए आपके पैरों को छू लेते हैं. And the person will speak a word that God bless you. और आपको जवाब दे देगा परमेश्वर आपको आशीष दे. It's a very powerful word. वो बहुत सामर्थ्य भरा शब्द है. Especially somebody that needs help. किसी को अगर बहुत मदद की जरूरत है. Because you expected nothing. और क्योंकि आपने उससे कुछ उम्मीद नहीं करी. You neglected the word. God bless you. और आपने देखा नहीं कि उसने आपको परमेश्वर आपको आशीष दे ऐसे शब्द बोले हैं. You thought this is just another word. आपको लगता है कि ये तो बस कोई भी बोलता है God bless you. But it's so powerful. लेकिन इसमें बहुत सामर्थ्य है. When you have from your heart. जब आपको जब कोई हृदय से आपको परमेश्वर आपको आशीष दे God bless you बोलता है तो उसमें बहुत सामर्थ्य होता है. This is what God has asked me to tell. परमेश्वर ने आज यही हमारे भाई को बोलने के लिए कहा. It's there for you and I. अभी आपकी और मेरी जिम्मेदारी है. To go home. कि हम घर जाएं. Ask yourself. अपने आप से पूछें. Have I done any act of kindness? क्या मैंने सच में अपने जीवन में कहीं दया दिखाई? If you have never done.